मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें एसके टीवी न्यूज इंडिया को। किस जिले से आप मौसम की जानकारी जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आइए देखते हैं देश भर के मौसम का हाल। मध्य प्रदेश में एक्टिव मानसून सिस्टम खूब पानी बरसा रहे हैं। शुक्रवार से फिर नया सिस्टम एक्टिव होगा, जिससे पूरा प्रदेश तरबतर हो जाएगा। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के 19 जिलों में भारी बारिश के आसार हैं। यहाँ 4 इंच से ज्यादा पानी गिर सकता है। अन्य जिलों में रिमझिम बारिश होगी। सीनियर मौसम वैज्ञानिक एस पांडे ने बताया कि पश्चिमी मध्य प्रदेश के इंदौर, उज्जैन, भोपाल और नर्मदापुरम संभाग के अधिकांश जिलों में पिछले 1-2 दिन से बारिश हो रही है, जो शुक्रवार को भी जारी रहेगी। मौसम वैज्ञानिक पांडे ने बताया कि सेंट्रल यूपी के दक्षिण पार्ट में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना है। वहीं एक ट्रफ लाइन वेस्ट एमपी से गुजर रही है, जिससे बारिश की एक्टिविटी रहेगी। कुछ जिलों में भारी बारिश हो सकती है। अगले 2-3 दिन तक पश्चिमी मध्य प्रदेश में तेज बारिश होने की संभावना है। इसके बाद यूपी मध्य प्रदेश की ओर शिफ्ट हो जाएगा। लगातार बारिश के कारण शाहजहांपुर शहर के बीच से गुजरी चीलर नदी उफान पर आ गई है। पुलिया से पानी बह निकला। कुछ घंटे के लिए शहर 2 हिस्सों में बंट गया। रायसेन के बेगमगंज में हुई तेज बारिश से बीना नदी उफान पर रही। नर्मदा पर्वती नदी पर जलस्तर भी बढ़ गया। विदिशा के सिरोजपुरबाई और गजबा दौसा क्षेत्र के करीब 20 गांवों में बाढ़ जैसे हालात बने। विदिशा में सबसे अधिक नुकसान ग्राम मधुखेड़ी, इमलिया और फतेहपुर में हुआ। इन 3 गांवों में ही 25 से अधिक लोगों के घर धराशायी हो गए। नरेन नदी में उफान आने से विदिशा अशोकनगर हाईवे बुधवार रात 8 बजे तक बंद रहा। घटवार में स्कूलों की बाउंड्री वॉल गिर गई। ग्वालियर में 9 घंटे के भीतर 1 इंच तो नर्मदापुरम में आधा इंच से अधिक बारिश हुई। छिंदवाड़ा, गुना, बैतूल, उज्जैन, भोपाल और पंचमढ़ी में हल्की बारिश दर्ज की गई। शिवपुरी जिले में सबसे ज्यादा 87 मिमी यानी 3.25 इंच से ज्यादा बारिश दर्ज की गई। मध्य प्रदेश के सिवनी में अब तक 20 इंच बारिश हो चुकी है। इसके अलावा अनूपपुर, छिंदवाड़ा, डिंडौरी, जबलपुर, कटनी, मंडला, नरसिंहपुर, सागर, बैतूल, भिंड, बुरहानपुर, इंदौर, नीमच, रतलाम, सीहोर, शाहजहांपुर, शोरकला, विदिशा में 12 इंच से ज्यादा बारिश दर्ज की गई। वहीं खरगोन, खंडवा, अशोकनगर, बड़वानी, टीकमगढ़, सिंगरौली, सीधी, सतना और रीवा में 8 इंच से कम बारिश हुई है। आईएमडी भोपाल के वैज्ञानिकों के अनुसार 1 इंच से अब तक 14% से ज्यादा बारिश हो चुकी है। पूर्वी मध्य प्रदेश में औसतन से 10% से अधिक और पश्चिमी मध्य प्रदेश में औसतन से 18% से अधिक बारिश हो चुकी है। आने वाले दिनों में अलग अलग सिस्टम एक्टिव रहेंगे। इसके बारिश का आंकड़ा और भी बढ़ जाएगा। विदिशा, रायसेन, सीहोर, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, झाबुआ, रतलाम, देवास, शाहजहांपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, दमोह, सागर, टीकमगढ़ और निवाड़ी में भारी बारिश हो सकती है। 2.5 से 4.5 इंच तक पानी बरस सकता है। मिलते हैं इसी प्रकार के एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।